एक छोटी सी गली में एक नन्ही सी बिल्ली रहती थी। सब यूज इग्नोर करते थे क्योंकि वो कमजोर थी। एक दिन उसने देखा कि एक छोटा सा बच्चा सड़क पर रो रहा है। तभी एक बड़ा सा कुत्ता उसकी तरफ बढ़ने लगा। सब डर गए, लेकिन वो छोटी बिल्ली डर के बावजूद आगे आ गई। पंजा उसमें जोर से आवाज निकली और कुत्ते को भगा दिया। वजह से वो गया दिल लोगों को समझ आ गया कि